ये मेरे पास एक लैपटॉप आया है लेनोवो का, ठीक है। ये लेनोवो का लैपटॉप है। इसमें इशू क्या है ये देखना है, ठीक है ना। अभी जस्ट आया है। तो ये मेरे पास सारा लैपटॉप भर्ती है यहाँ, ठीक है। ये एक लैपटॉप है, ये लैपटॉप है, लैपटॉप पूरा प्रोजेक्टर भी है, सब कुछ है, मनी काउंटिंग है, मॉनिटर है, ठीक है। बट इस साइड में रखा हुआ है, इसलिए आप लोग को लग रहा है यह टेबल खाली है, सफाई दिख रहा है। तो ये एक आया है कल का, ठीक है। तो आज मैं देख रहा हूँ इसमें इशू क्या है ना। जैसे ऑन करेंगे, मॉडल नंबर तो बोलना भूल गया। मॉडल नंबर हो गया लेनोवो आइडिया पे 330 मॉडल है। कौन सा है? लेनोवो आइडिया पे 330। ओके। इसमें इशू क्या है? ऑन करने से ऑन होना चाहिए, ऑन करने से ऑन होना चाहिए। देखिए ऑन नहीं हो रहा है। तो हम लोग के पास जैसे लैपटॉप आता है कोई भी, ठीक है, और हम एक टेक्नीशियन है, नया सीख रहा है या सीखने के लिए हम लोग इंस्टीट्यूट में ज्वाइन किया हुआ है, तो हर चीज़ तो हम लोग को समझ में नहीं आएगा। आने के साथ हम लोग को करना क्या है। लैपटॉप तो आ गया मेरे हाथ में, जैसे आ गया अभी लेनोवो का 330 मॉडल या कोई भी मॉडल हो, कोई मतलब नहीं। जो भी लैपटॉप आया आपका पास, तो आप फर्स्ट स्टेप क्या लेंगे, ठीक है। उसके लिए हम लोग को क्या करना है, फर्स्ट स्टेप लेना है आपको चार्जर। अगर कस्टमर का चार्जर आपका पास है तो चेक कीजिए उसको, चार्जर ओके है तो कोई बात नहीं। अगर चार्जर में प्रॉब्लम है तो चार्जर अपना लगा के देख लीजिए, ठीक है। या डीसी मशीन हो तो ऐसा डीसी मशीन बोला जाता है, डीसी मशीन हो तो डीसी मशीन में लगा के देखिए, ठीक है। तो मेरे पास चार्जर है, चार्जर लगा दिया। तो ये यूजर का चार्जर लेके नहीं आया, ठीक है ना, ये कस्टमर चार्जर लेके नहीं आया। अब चार्जिंग दिखाता है वो देखना है, ठीक है। हाँ, चार्जिंग दिखा रहा है, चार्जिंग ग्लो कर रहा है। तो ध्यान दीजिए, देखिए कर रहा है। नहीं देख रहा तो अच्छा से दिखा देंगे। चार्जिंग ब्लिंकिंग कर रहा है। अब ऑन करके देखिए, अब तो ऑन होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि 330 मॉडल हो लेनोवो जितना भी है, मोटा मोटी नया मॉडल में सारा में कीबोर्ड में आता है आजकल पावर स्विच। ओके। तो ये ध्यान देना है। अब ऑन नहीं हो रहा है, ये स्विच ऑन करने से ऑन नहीं हो रहा है। देखिए स्विच को ऑन करेगा तो ऑन नहीं हो रहा है। ओके। तो हम लोग को क्या करना है, अब हम लोग को कुछ नहीं करना है, देर नहीं करना है, फटाफट वीडियो बोल रहे हैं हम, ठीक है। अब दिखा रहा है, ध्यान से देखिए, पूरा टोटली देखिए। तो क्या स्टेप से हम लोग को ठीक करना है, तो स्टेप आप लोग को जानने का बहुत जरूरी है। स्टेप बिना जाने काम करने में असुविधा होगा, ठीक है ना। बेसिक नॉलेज होना भी जरूरी है। ओके। तो ध्यान दीजिएगा, और वीडियो को हो सके तो लाइक भी कर दीजिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। और मेरा वीडियो में नया आया हो तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, ताकि वीडियो मेरा नया नया आप लोग को मिलते रहे, ठीक है। अब वॉच कीजिए, हम दिखाने जा रहा है अब, ठीक है ना। अब देखिए इसको अनप्लग कर दिया, और हम लोग क्या करेंगे अभी, इसको सारा स्क्रू को हम लोग को निकालेंगे। तो कितना स्क्रू है, सारा स्क्रू देख लीजिए, सारा का हम लोग को निकालना होगा, ठीक है। निकालने के बाद में चेक करना होगा कि इसलिए इस टाइप का इशू है, क्योंकि चार्जिंग हो रहा है, नो पावर नहीं है, लेकिन ठीक है ना। चार्जिंग होने का मतलब नो पावर नहीं है, ठीक है। लेकिन स्विच ऑन नहीं हो रहा है, ये ध्यान रखना है। तो अभी खोल रहा है, ठीक है। तब तक बने रहिए वीडियो में। तो ये निकल दिया अभी स्क्रू सारा, ठीक है। ये स्क्रू सारा निकल दिया, और इसको खोल दिया है। अब खोलने के बाद में हम लोग को क्या करना है, ये बैटरी को अनप्लग कीजिए। ओके। बैटरी को अनप्लग कीजिए, कुछ नहीं करना, बैटरी को अनप्लग कीजिए। अनप्लग कर दिया। तो स्टेप टू स्टेप काम करना है, ठीक है ना। बैटरी का अनप्लग कीजिए ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो। बैटरी का अनप्लग कर दिए। ओके। अब हम लोग को क्या करना है, ऑन करना है। ऑन करने के लिए क्या करना होगा, ये कीबोर्ड जो है, कीबोर्ड को निकालना होगा, ठीक है। कीबोर्ड को निकालिए, क्योंकि कीबोर्ड में स्विच है। ओके। अब कीबोर्ड निकाल दिया। अब हम लोग को क्या करना है, हार्ड डिस्क को भी अनप्लग कर दीजिए, क्योंकि ये डाटा का 0% रिस्क लेना है। तो ये हार्ड ड्राइव को भी पत्ता निकाल दिया। अब हम लोग इसको उठा देना है। उठा के क्या करेगा, अभी डिस्प्ले देखने के लिए जी होगा, क्योंकि डिस्प्ले आ जाएगा। तो वीडियो में बने रहिएगा, और मेरा चैनल में नया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नया चैनल बना के आप लोग को वीडियो दिखा रहा है, ठीक है ना। तो सपोर्ट कीजिएगा, तो मैं भी नया नया वीडियो लाते रहूँगा। अब देखिए, कुछ नहीं करना है, ये साइड में आपको ध्यान देना है, ठीक है।
ये साइड में नोवा बटन है, ये नोवा बटन को आपको स्विच को प्रेस करना है। ओके, ये नोवा बटन को स्विच को प्रेस कीजिए, ऑन हो गया। देखिए जैसे नोवा बटन स्विच को प्रेस किया ऑन हो गया, ये ध्यान दीजिएगा, ये हो गया नोवा बटन। ओके, ये फिंगर दिखाई दे रहा है, तो कीबोर्ड खोल दीजिएगा, लेकिन है कीबोर्ड को खोल दीजिएगा फिर काम होगा। देखिए डिस्प्ले आ गया और नोवा बटन लिखा हुआ है ना, NOV नोवा बटन मेनू आ गया। तो इस टाइप से हम लोग को चेक करना पड़ता है। अब ऑन हो चुका है, तो ऑन करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगा, ठीक है। तो इस टाइप से हम लोग को चेक करना है। उसके बाद में कीबोर्ड इसको रिप्लेस करना होगा। तो कीबोर्ड कैसे रिप्लेस करेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। इसको रिप्लेस करने के लिए अंदर साइड से करना पड़ता है, ठीक है ना, बाहर साइड से नहीं है। ये कीबोर्ड 330 हो, 320 हो, 210 हो, 110 हो, 100 हो, सारे मॉडल में क्या है अंदर साइड से कीबोर्ड होता है, ठीक है ना। तो इस टाइप से हम लोग को डिस्प्ले चेक करना पड़ता है। अगर मेरा पास कीबोर्ड नहीं है, चेक कैसे करना है, ठीक है। तो नंबर बटन पावर को प्रेस करने से ऑन हो जाएगा, इतना ही करना है, ठीक है ना। तो आपका सर्विस चार्ज भी बच जाएगा अगर आपका खुद का लैपटॉप हो तो। नहीं तो आप अगर काम करते हो तो अगर इस टाइप से फटाफट काम करेंगे ना, तो आपका सर्विस चार्ज, ठीक है। तो इस टाइप से काम करना पड़ता है, ताकि आप मेरे चैनल में बने रहिएगा और लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिएगा। और नया है मेरे चैनल तो आप लोग सपोर्ट करते रहिएगा, और सब्सक्राइब नहीं करें तो जरूर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आपका भाई को भी अच्छा लगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।